अ वेरी गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 4। हम लोग इंग्लिश में लेसन नंबर 2 पढ़ रहे थे, है ना। हमारे लेसन का क्या नाम है? द लेजी बर्ड। क्या नाम है? द लेजी बर्ड, आलसी पक्षी, है ना। हमने पढ़ लिए थे इसका ये फर्स्ट पेज। देखो हम पढ़ चुके थे। फर्स्ट पेज के अंदर इसने हमें क्या बताया था? इसने हमें बताया था कि जो एक पहले क्या था, एक छोटा पक्षी था। वो छोटा पक्षी कैसा था? वो बहुत ज़्यादा आलसी था। वो कभी भी सुबह जल्दी नहीं उठता था। जो बाकी पक्षी थे वो क्या करते थे? उसको शाउट कर करके, यानी कोलाहल, शोर मचा मचा कर उसको उठाते थे। ठीक है, आगे कहता है उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद वो क्या करता था? वो हर काम को टालता रहता था, आलसी पक्षी, क्योंकि वो आलसी था तो क्या अपने हर काम को टालता रहता था। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे ये कहता है, देखिए उसके बाद क्या हुआ। उसके बाद ये कहता है कि जो एक दिन क्या हुआ, जब सर्दी आनी स्टार्ट हुई तो बाकी सब पक्षियों ने अपने दूसरे जगह जाने के लिए सामान बांधना तैयार कर दिया। बट जो आलसी पक्षी था वो क्या कहता था? लेजी बर्ड क्या कहता रहता था हमेशा कि अभी तो बहुत टाइम है, मैं कुछ समय बाद कर लूँगा। और एट द एंड क्या हुआ था? बाकी सभी पक्षी उसे छोड़कर चले गए थे, है ना। देखिए सेकंड पेज कल हमने रीड किया था। सेकंड पेज में इसने क्या कहा था? सेकंड पेज में इसने कहा था कि जो पक्षी था वो क्या अकेला रह गया था, और अकेला उसे इतनी लंबी यात्रा करना नहीं आता था। इसलिए उसने क्या किया? उसने अपने लिए पहाड़ों के अंदर एक घोंसला तैयार किया। उसके अंदर अपना खाना, फ्रूट्स और बेरीज को इकट्ठा किया, और क्या किया? उसके अंदर पानी को इकट्ठा किया जो उसके सर्दियों के लिए काफ़ी हो। ठीक है स्टूडेंट्स, और जिससे वो सर्दियों से बच सके। और उसने ऐसे खुद को तैयार किया ताकि उसे ज़्यादा सर्दी महसूस ना हो। ठीक है, अब हम आगे पढ़ लेते हैं। देखिए लास्ट लाइन में कहता है, एंड ऑल थ्रो मैनी वुड नॉट हैव बिलीव इट, ऑल दिस प्रिपरेशंस meant that the lazy bird did survive through the winter। क्या है? ये कहता है कि बाकी सबको विश्वास नहीं था। क्या विश्वास नहीं था? ऑल दिस प्रिपरेशंस, कि उसने ये सारी तैयारियां कर ली होंगी। कौन सी तैयारियां? meant that the little bird did survive through the winter, सर्दी में जीवित रहने के लिए जो तैयारियां करनी होती हैं वो सब उसने कर ली होगी। किसी को भी इस बात पर विश्वास नहीं था। आगे कहता है, ऑफ कोर्स ही सफर्ड ग्रेटली। हाँ, उसने बहुत ज़्यादा सफ़र किया, यानी कि बहुत ज़्यादा कष्ट सहन किए हैं। एंड नॉट अ डे ऑफ दैट विंटर वेंट बाय विदाउट हिम रिग्रेटिंग हैविंग बीन सच अ लेजी लिटिल बर्ड। और उसने हर दिन क्या किया? एक भी सर्दी का दिन ऐसा नहीं बिताया होगा जिसमें उसने पछतावा ना किया हो कि वो खुद एक कितना बड़ा आलसी पक्षी है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे कहता है, व्हेन द स्प्रिंग फाइनली अराइव्ड and his old friend returned from their voyage, they were all filled with joy and surprising at see that the little bird was still alive। ये कहता है, it has been नहीं, यहाँ पे when the spring finally arrived, जब वसंत आ गया। ठीक है, वसंत में क्या हुआ? जो उसके पुराने दोस्त थे वो क्या वापस अपनी उड़ान से वहीं पर आ गए। दे वर फील्ड विद जॉय, वो किसके साथ? वो बहुत ज़्यादा हर्ष या बोल सकते हो आनंद के साथ भरे हुए थे। एंड सरप्राइज, और बहुत ज़्यादा हैरान हो गए, खुशी, क्या देखकर कि जो लिटिल बर्ड है, जो छोटा पक्षी है, वो अभी भी क्या है? जीवित है। ठीक है, आगे कहता है, दे could hardly believe that such a lazy bird had managed to build such a wonderful nest। उन्हें ये विश्वास करने में बहुत मुश्किल हो रही थी कि इतना आलसी पक्षी, उसने ये सब मैनेज कैसे किया, एक इतना बढ़िया कमाल का घोंसला बनाने के लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे कहता है, एंड व्हेन दे रियलाइज दैट नॉट इवन अ बिट। और अब उन्होंने क्या रियलाइज़ किया? अब उन्होंने महसूस किया कि जो अब लिटिल बर्ड था वो अब बिल्कुल भी आलसी नहीं है। आगे कहता है, लिटिल बिट ऑफ लेजीनेस रिमाइंड इन हिज लिटिल बॉडी, कि उसके शरीर में अब थोड़ा सा भी आलस्य नहीं रहा है। एंड दैट ही हैड टर्न इनटू द मोस्ट हार्ड वर्किंग बर्ड ऑफ द फ्लॉक। ये कहता है, और अब जो लिटिल बर्ड है, जो छोटा पक्षी है, वो क्या हो गया? बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग, यानी कि काम करने वाला, उनके पूरे झुंड में सबसे ज़्यादा काम कर हार्ड वर्किंग बर्ड हो गया है।
आगे कहता है एवरीवन एग्रीड दैट ही शुड बी पुट इन चार्ज ऑफ ऑर्गेनाइजिंग द ग्रेट जर्नी नेक्स्ट ईयर। जो एवरीवन यानी कि हर एक जो पक्षी था अब एग्री था, ठीक है, उन्हें ये चीज़ महसूस हो गई थी कि अब नेक्स्ट यानी कि अगले साल जो उन्हें यात्रा करनी है उसकी आयोजन के लिए लिटिल बर्ड बहुत ज़्यादा तैयार है, अच्छी तरह से, पूरी तरह से। आगे कहता है व्हेन दैट टाइम केम, जब वो समय आया, एवरीथिंग वॉज सो वेल डन, यानी कि सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से हुआ, ठीक है। आगे कहता है that day every had time left to invent an early morning wake up song, और उस समय क्या किया, सबने मिलकर एक सुबह उठने का सॉन्ग बनाया, गाना बनाया। so that from that day, ताकि उस दिन से onward no little bird, कोई भी छोटा पक्षी however lazy, आलसी ना हो, would have to spend the winter alone again, किसी को भी अपनी सर्दी जो है अकेले ना बितानी पड़े, पूरी सर्दी। ओके स्टूडेंट्स, देखिए आज हमारा लेसन हमने कंप्लीट रीड कर लिया, इसके वर्ड मीनिंग कर लेते हैं 15। कल हम इसके क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, देखिए 11th वर्ड मीनिंग में होता है सर्वाइव। सर्वाइव क्या होता है, जीवित रहना। आता है रिग्रेटिंग, रिग्रेट करना यानी कि पछतावा करना। आगे कहता है व्योग, व्योग का मतलब उड़न। आगे कहता है जॉय, जॉय का मतलब क्या होता है, हर्ष या आप आनंद भी बोल सकते हो। ओके, आगे कहता है ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है आयोजन। तो आज का आपका होमवर्क यही रहेगा कि आप लोग लेसन नंबर हमारे 2 को कंप्लीट रीड करोगे और इसको अच्छे से जो हमने वर्ड मीनिंग करवाए हैं उनको अच्छे से लर्न करोगे प्रॉपर तरीके से। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।